यं ब्रह्मा वरुणेन्द्ररुद्रमरुतः स्तुवन्ति दिव्यैस्तवै वैर्दैः साङ्गपदक्रमोपनिषदैर्गायन्ति यं सामगाः ध्यानावस्थिततद्गतेन मनसा पश्यन्ति यं योगिनः यस्यान्तं न विदुः सुरासुरगणाः देवाय तस्मै नमः। सभी दर्शकों को बजरंग शर्मा का नमस्कार। मित्रों, हम स्वस्थ कैसे रहें इसके विषय में काफ़ी पिछले एपिसोड में बताया। आज हम बात कर रहे हैं जुकाम और खांसी के बारे में, जो अभी घर घर में मौसम के चलते मौसम परिवर्तित हो रहा है, इसलिए प्राय हर आदमी को, बहुत लोगों को जुकाम और खांसी की समस्या है। इसलिए इस विषय पर हम आज प्रकाश डालते हैं। आयुर्वेद के अंदर जुकाम को कहते हैं प्रतिशाय। प्रतिशाय यानी कि अभी जो मौसम ऐसा है, गर्मी का मौसम समाप्त हुआ है, बरसात का समाप्त हुआ है, और बरसात के बाद में अब शीतकाल, सर्दी अपना असर दिखा रही है। और असर चूँकि सर्दी कम है तो कम सर्दी के अंदर थोड़ी लापरवाही होती है तो जुकाम, और अगर हम बाहर से आते हैं, गर्मी के अंदर धूप में है, थोड़ा पसीना है और ठंडा पानी वगैरह पी लेते हैं या गर्म के ऊपर कोई ठंडी चीज़ पी लेते हैं, तो उससे कफ और खांसी की समस्या हमारे पैदा हो जाती है। तो हमें सबसे पहले तो इस चीज़ का ध्यान रखना चाहिए कि गर्म चीज़ खा कर के ऊपर कोई भी ठंडा पानी वगैरह नहीं पीना चाहिए। अगर गर्म चीज़ कोई खाली है और ऊपर पानी पीना है तो गर्म पानी पी सकते हैं, ठंडा पानी कदापि नहीं पिए। बहुत से लोग हैं, थोड़ी देर चाय पिए, चाय के ऊपर थोड़ी देर बाद में पानी पी लेते हैं, वो भी ठंडा, जबकि गर्म चाय है और ठंडा पानी है तो वो गड़बड़ कर देता है। अगर जुकाम आपको लगी है तो जुकाम के लिए आयुर्वेद के अंदर एक रेडी जो फार्मेसी की औषधि आती है, लक्ष्मी विलास रस बोल के, आप कोई सी फार्मेसी की कहीं से भी आप खरीद सकते हैं। लक्ष्मी विलास रस, उसकी 2 टैबलेट गर्म पानी के साथ सुबह और शाम को ऐसे 2-3 दिन लेने से आपका जुकाम निश्चित रूप से पक कर के ठीक हो जाएगा। अगर जुकाम ज़्यादा है और आप समझते हैं कि भाई ये साधारण से थोड़ा और ज़्यादा है तो कुछ और हैवी दवा लें, तो एक लक्ष्मी विलास नारदीय बोल करके आती है, तो उससे थोड़ी सी उसमें पावर ज़्यादा रहती है, तो आप कोई भी फार्मेसी की लक्ष्मी विलास नारदीय ले सकते हैं, उससे आपका जुकाम बिल्कुल ठीक हो जाएगा। ऐसे जुकाम की बहुत सी दवाएं हैं, लेकिन साधारणतया अपने सिंपल वे के अंदर में ये ठीक है। इसके अलावा आप सोते समय उकाड़ी वगैरह का भी सेवन कर सकते हैं, वो भी जुकाम आपको पकाने के अंदर सहायक होता है। ये अपने जैसे धाना मिश्री, ये काली मिर्च, ये सौंठ वगैरह डाल करके, तुलसी पत्ते वगैरह डाल के जो उकाली बनाते हैं, ये इससे भी आपको जुकाम में बहुत ज़्यादा फ़ायदा होता है। इसके अलावा खांसी की समस्या बहुत ज़्यादा हो रही है, तो खांसी को आयुर्वेद में कहते हैं कास। खांसी के लिए एक सिंपल घरेलू उपाय बताता हूँ। अगर आपको खांसी हो रही है तो सुबह और शाम 1 गिलास आप गर्म पानी लीजिए, और गर्म पानी लेकर के उसके अंदर में आधा चम्मच नमक मिलाइए, और नमक मिला करके और सुबह और शाम दोनों समय आप गला गरारे करिए। गरारा करने से गले के अंदर आपको जो भी इन्फेक्शन वगैरह इस टाइप का कोई भी तकलीफ़ है वो सही होने के अंदर में बहुत सुविधा रहती है, बहुत जल्दी फ़ायदा हो जाएगा। सुबह और शाम गर्म पानी में नमक डाल करके आप गरारा करिए, ये बहुत ही फ़ायदेमंद है। ये निश्चित रूप से आप इसको नोट कर लीजिए कि गर्म पानी में सुबह और शाम हमें गरारा करना है। इसके अलावा अगर आपको खांसी ज़्यादा हो रही है तो एक उपाय है कि आप हल्दी का गांठिया लीजिए। हल्दी का गांठिया लेकर के उसको सेक लीजिए। उसको सेकने के बाद में उसको कूट पीस करके चूर्ण बनाना, उसका पाउडर बनाना है, और उस पाउडर को 1/4 चम्मच की मात्रा में, थोड़ी सी मात्रा 1/4 चम्मच, उसको आप गर्म पानी के साथ सुबह शाम लेवें।
या उसको शहद के साथ चाट सकते हैं। दोनों ही स्थिति में सही है। अगर आपके पास शहद है तो सुबह शाम उसको शहद से चाटिए, तो उससे आपको खांसी की समस्या में बिल्कुल आपको फ़ायदा हो जाएगा। बहुत ही रामबाण उपाय है। अगर रात के अंदर खांसी आती है या चलते फिरते कोई भी काम करते हैं खांसी आती है, आप परेशान हो रहे हैं, तो आपके हर घर के अंदर अदरक मिलती है। अदरक को आप ऊपर से थोड़ा छील लीजिए। छील करके अदरक का छोटा सा टुकड़ा मुंह में रखिए। अदरक का थोड़ा थोड़ा रस जो मुंह में जाएगा तो आपको खांसी का अटैक नहीं होगा, खांसी नहीं आएगी जल्दी, खांसी का आक्रमण खांसी नहीं आएगी, खांसी रुक जाएगी। और आपको रात के अंदर है अगर अदरक का मुंह में रख लिया तो अच्छी नींद आ जाएगी, खांसी परेशान नहीं करेगी। इसके अलावा मित्रों, अदरक का थोड़ा रस निकालिए। अदरक का रस निकाल करके अदरक को थोड़ा कूट के और कपड़े में अदरक को लेकर के थोड़ा सा निचोड़ेंगे तो रस निकल जाएगा उसका। थोड़ा सा रस निकालिए अदरक का, उसके अंदर थोड़ा सा शहद मिलाइए और शहद मिला करके और सुबह और शाम दोनों टाइम उसको चाटिए। अदरक के रस और शहद को आप चाटेंगे तो निश्चित रूप से आपको खांसी के अंदर में फायदा होगा। तो ये अदरक का रस ऐसे मुंह में रखेंगे, अदरक को भी फायदा होगा। और अदरक का रस और उसके अंदर शहद मिला करके सुबह शाम उसको लेंगे तो भी उसका आपको बहुत अच्छा फायदा होगा। एक मैंने पहले बताया था, एक फिटकड़ी का फुलाव पाटने की विधि बताई थी। गरम वो स्टोव जो इसका आपका गैस चला करके उसके ऊपर में तवा रख करके तो फिटकड़ी का रखेंगे तो फुलाव पड़ जाता है। उस फुले का चूर्ण करके और गर्म पानी के साथ उसका भी आप गरारा करेंगे तो बहुत जल्दी आपको खांसी में रिलीफ मिल जाएगी, बहुत ही जल्दी फ़ायदा होगा खांसी में। तो ये सब हमारे घरेलू उपाय हैं। इसके अलावा आयुर्वेद के अंदर में जो रेडीमेड दवाइयाँ हैं कास के लिए, खांसी के लिए, वो भी बहुत सी दवाइयाँ आपको रेडी मिलती है, जिसमें से एक है चंद्रामृत रस। चंद्रामृत रस मित्रों ऐसा है, ऐसी दवा है कि खांसी के अंदर में चाहे किसी भी तरह की खांसी हो, चाहे कफ की खांसी हो, सूखी खांसी हो, चाहे कोई सी खांसी हो, आपको चंद्रामृत रस तुरंत फायदा करता है। आप चंद्रामृत रस को ऐसे ही 2 टेबलेट सुबह और 2 टेबलेट शाम को गर्म पानी के साथ ले सकते हैं। या चंद्रामृत रस 2 टेबलेट थोड़ा सा तुलसी के पत्ते के साथ घिस करके उसको थोड़ा सा पानी के अंदर में थोड़ा सा पानी डाल के और गर्म करके और उसको भी पी सकते हैं दोनों टाइम। तो चंद्रामृत रस मित्रों ये बहुत ही फायदेमंद चीज़ है, उसको आप नोट कर लीजिए कि दोनों टाइम में अगर आप ये चंद्रामृत रस का सेवन करेंगे तो खांसी से आपको बिल्कुल निजात मिल जाएगी। इसके अलावा हमारी आयुर्वेद में खांसी की और भी बहुत सी दवाइयाँ हैं, जिसको अगर खांसी के समय हम मुँह में लेकर के चूसते हैं 3-4 टाइम तो उस दवा से आपको बहुत फ़ायदा होता है। तो वैसी कुछ दवाओं का नाम मैं बताता हूँ। आपके नज़दीकी जो है दुकान में, नज़दीकी फार्मिस्ट के पास अगर जो दवाई उपलब्ध हो जिस दुकान में, उस दवा को आप घर में ला कर के रख सकते हैं। और जब आपके खांसी हो उस समय उस दवा को आप चूस करके तो उससे आपको खांसी में रिलीफ मिल जाएगी। इसके अंदर में आप नोट कर लीजिए, एक आता है मरीचादी बट्टी। तो मरीचादी बट्टी चूसने की दवा है, उसको आप मुंह में रखिए और उससे आपको खांसी के अंदर में रिलीफ मिल जाएगी। खांसी कब नहीं आएगी, धीरे धीरे सोचते सोचते वो फ़ायदा भी हो जाएगा। लेकिन गरारे वगैरह तो साथ में करनी ही है। मरीचादी बट्टी के साथ में दूसरी अगर दवाई लो तो व्यवसायदी बट्टी आती है, उसको भी उसी हिसाब से आपको वो मिलती है, तो उसको भी आप मुंह में रख करके चूस सकते हैं। तीसरी तो बताता हूँ खादिरादी बट्टी। तो खादिरादी बट्टी भी मित्रों ऐसी है, खांसी की दवा है, जिसको आप इसमें से कोई सी दवा ले सकते हैं, वो भी आप मुंह में रख करके चूसेंगे तो खांसी में आपको फ़ायदा हो जाएगा। एक आती है आपको लवंगादी बट्टी। लवंगादी बट्टी ऐसी है कि उसको भी उसमें लवंगादी मतलब आपको समझ गए होंगे कि लवंग का उसमें ज़्यादा मात्रा रहती है। तो ये लौंग जो आता है, लौंग इसको लवंग बोलते हैं संस्कृत में, तो लौंग भी खांसी में बहुत फ़ायदा करता है। उसको भी आप मुंह में रख करके थोड़ी देर चूसेंगे लवंगादी बट्टी, तो वो भी आपको अच्छा गुण करती है।
इसके अतिरिक्त आप अगर एक और जो एलादी बट्टी आती है वो भी खांसी के अंदर में बहुत फ़ायदेमंद है। तो ये इनमें से आप कोई सी भी आप ले सकते हो। खादिरादी बट्टी ले सकते हो, मरीचादी बट्टी ले सकते हो, व्योसादी बट्टी ले सकते हो, लवंगादी बट्टी ले सकते हो, एलादी बट्टी ले सकते हो। इसमें से कोई सी भी दवा आप यूज़ करेंगे तो उसमें ही आपको फ़ायदा हो जाएगा। अगर इसके खांसी के साथ में अगर आपका सांस भी फूलता है, इसकी भी समस्या है, तो एक कनकासव दवा आती है पीने की, प्रवाही लिक्विड आती है, वो आप खाना खाने के दोनों समय कनकासव 2 चम्मच और 2 चम्मच पानी सुबह शाम खाने के बाद में आप ले सकते हैं। अगर खांसी के साथ में श्वास की भी थोड़ी तकलीफ अगर आपके है तो उससे श्वास भी आपका ठीक हो जाएगा। ऐसे घर की एक घरेलू उपाय है, आप एक लौंग लीजिए और एक इलायची लीजिए, छोटी इलायची, अगर उसको भी आप मुंह में रखेंगे तो उससे भी आपको खांसी के अंदर में आपको रिलीफ मिल जाएगी। तो मित्रों, यह सब बहुत से आपको बताई बातें, तो इसमें आप कोई सी भी यूज़ करके और खांसी से आप निजात पा सकते हैं। निश्चित रूप से आप ये देख करके आशा है आप फ़ायदा उठाएंगे। और मैं पुनः परमात्मा से आपके सबकी स्वास्थ्य की